अभी हम लोग इस कंप्रेसर को ठंडा करेंगे और ठंडा करके देखेंगे, क्योंकि इसमें कॉमन में कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। तो कभी कभी क्या होता है, कंप्रेसर ज़्यादा हीट होने के कारण दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम होता है कि ये नहीं चलता है और एक कंटिन्यूटी छोड़ देता है। इसमें भी ओवरलोड लगा रहता है दोस्तों अंदर, इन साइड में हीट होने के कारण ये ओवरलोड को छोड़ देता है। इसके लिए अभी इसको ठंडा करेंगे। जब इसमें कंटिन्यूटी आने लगेगा तो कैपेसिटर लगाकर फिर से चालू करेंगे तो चालू हो जाएगा दोस्तों। मैं आपको अभी दिखाऊंगा आप लोग को।